তো বন্ধুরা কেমন আছো? অনেকদিন পরে ভিডিও আপলোড করার জন্য ভিডিও বানাচ্ছি। তোমরা দেখতে পাচ্ছ এই মূর্তিগুলো দেখতে পাচ্ছ, বুঝতে পারছো কিনা জানি না, দেখাচ্ছি আমি। ধরো এই যে মূর্তিগুলো দেখতে পাচ্ছ, এগুলো কালার হবে, এগুলো প্রাইমার মানাচ্ছে। প্রাইমারটা তুলতে হবে, ড্যাম প্রাইমার এটা। প্রাইমারটা তোলার পরে এটা ওপরে পুটি করবো, লিকুইড পুটিটা। তারপরে এগুলোর উপর আবার প্রাইমার করবো, এই ড্যাম প্রাইমারটাই ছেঁকে করবো। কাকা আমাদের হিরো। ভালো লাগলে লাইক করো, সাবস্ক্রাইব করো। অনেক কটা ভিডিও দেখছি, অনেক ইয়ে হয়েছে, ভালো ভিউজ আসছে। উপরে চারটে ময়ূর রং করা হয়ে গেছে, আপাতত রং করা হয়ে গেছে। চলো উপরে যাই, উপরে ময়ূর গুলোকে দেখাচ্ছি। অনেকদিন ধরে ভিডিও ভালোভাবে আপলোড করছি না, ভিডিও সেরকমভাবে আপলোড করতে পারছিও না, কারণ একটু অসুবিধা হচ্ছে। ময়ূর গুলো রং করা আছে, সব ম্যাট ফিনিশ কালার, মানে ওয়েদার কোটের কালার সব। এই যে এখানে স্টেনারে সব রাখা আছে, সাদা সাদা একটা রং নিতে হবে। এক লিটার গুলিটা তোমাদের যেরকম লাগবে, স্টেনার বেশি লাগে না, 200-300 স্টেনার হলেই হয়ে যায়। রং মিশিয়ে মিশিয়ে বানানো, রঙের কম্বিনেশনটা যদি জানো তো আরও ভালো, রঙ মিক্স করতে পারলে আরও ভালো। এই যে একটা কালার বানানো আছে, মানে বেশিরভাগ কালারই বানানো আছে এখানে। এই যে এই কালারটাও বানানো, এই কালারটা ছিল, এটা মেটালিক কালার নিলাম, মানে একটু চকচক করে যেগুলো। এই যে এটাও মেটালিক কালার, মানে একটুখানি ওই চকচকে ভাবে, সোনালি কালার মতো একটু চকচকে ভাবে। এই যে দেখতে পাচ্ছি এগুলো মেটালিক কালার লাগানো হবে, গোল্ডেনগুলো। এই পিঙ্কটাও মেটালিক পিঙ্ক, সবুজটাও মেটালিক সবুজ, কিন্তু এইগুলো মানে এইগুলো ম্যাচিং কালার ময়ূরের, যেগুলো দেখতে পাচ্ছে। ময়ূরটা পুরোপুরি ফিনিশ হয় না এখনো, ফিনিশ করতে হবে ময়ূরগুলোকে। কেমন হচ্ছে কমেন্টে জানিও, তাহলে বন্ধুদের সাথে ভিডিওগুলো শেয়ার করো। আর যে যে সাবস্ক্রাইব করো না এই আর্ট ব্লগ চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করো না, অনন্ত আর্ট ব্লগ চ্যানেলটা। মূর্তিগুলো বানিয়েছিলাম তখন ভিডিও কিছু করি না, কারণ অনেক মানে সমস্যা হচ্ছে ফোনে, মানে ভিডিও করতে পারছি না। তাও চেষ্টা করবো আমি ভিডিও করার, যখনই পাবো তখনই আমি ভিডিও করে পোস্ট করবো। মন্দিরের ডিজাইনগুলো কেমন হয়েছে বলবে, মূর্তিগুলো কেমন হয়েছে বলবে, মূর্তিগুলো রং করবো তখন ভালো করে আরও দেখাবো। আবার সেই মূর্তিটা দেখো, এটা রামচন্দ্র, গুসকরা রামচন্দ্রপুর, মানে আমাদের যারা বাইরে থেকে দেখছো, যারা হিন্দি বোঝো তাদের জন্য বলি, ইয়ে গুসকরা ওয়েস্ট বেঙ্গল বর্ধমান জেলায় আমরা, তো গুসকরা কা ইয়ে রায় রামচন্দ্রপুর হ্যাঁ, ইয়ে শ্রী শ্রী হেমন্ত দেব ঠাকুর কা মন্দির হ্যাঁ, সমাধি মন্দির হই। ये वाला मंदिर थोड़ा तमिल के साइड में जैसा करते हैं ना, मतलब डिजाइन वैसा बनाया हुआ है। तुम लोग अगर बोलोगे तो मैं हिंदी में भी थोड़ा सा बोलने की कोशिश करूंगा, हिंदी अच्छे से नहीं आता, हिंदी भी सीखना पड़ेगा। तो जो बाहर से देख रहे हो तो हिंदी मतलब मैं बंगाली नहीं समझ पाओगे, जो बंगाली नहीं जानते। तो अगर ज़्यादा लोग बाहर से देख रहे हो, मतलब वेस्ट बंगाल के बाहर से, तो हिंदी से अगर बात करना है तो मतलब हिंदी में अगर सुनना है, बंगाली में नहीं सुनना है तो मुझे कमेंट करना। मेरा वीडियो को शेयर करना, थोड़ा सा दोस्तों को शेयर करना, अभी आप लोगों का सपोर्ट का बहुत ही ज़रूरत है, नहीं तो नहीं होगा। देख रहे हो ना ये कंप्रेसर मशीन है, ये कंप्रेसर मशीन को मैंने ऊपर में उठा लिया दो लोग मिलकर, 50 लीटर का टैंक है इसमें। चलो वहाँ पे जाके दिखाता हूँ मैं कैसा है। बिस्बुज ये
ये देख रहे हो पैलेट डिफिन दे देता हूँ। अच्छे से डीप ग्रीन दे देना है भैया, गिर जाएंगे। बहुत मुश्किल से करा हुआ, बाद में दिखाता हूँ यहाँ पे। तभी मैं ऊपर में था, ऊपर से थोड़े बांस खिसक गई थी इसलिए मैंने बंद कर दिया कैमरा। तो अभी फिर से ऊपर जाएंगे, थोड़ा सा मूड ही खा लिया तो अभी ऊपर जाएंगे, ऊपर जाके कलर करेंगे। कलर होने दो के बाद दिखाता हूँ कैसा लग रहा है बोलना, ठीक है। तो कुत्ता उठेगी ची, देखो कहाँ पे उठ गया हमने। अब इस मोर के पंखों को कलर करेंगे। नीचे एक बंदर है, बंदर कहाँ गए? ये देखो बंदर झूल गए, सब बंदर बन गए। की वो कहा बोलता है, इल्ले इल्ले करता है। देखो उल्टा वाल्टा बन जाए ना, चुप कर। बहुत ही क्रिटिकल जगह है, गिरे तो नीचे उड़ा। देख सकते हो ऊपर आ गए, उसको तो कर दिया कलर। अभी सेट फेट देना बाकी है, बाकी के सेट फेट ये फास्ट कोट देने के बाद करेंगे। देखो बहुत रिस्क का काम है। अच्छा रंग कलर का काम बहुत ही रिस्क का काम है, अगर गिरे तो गिरते ही जाएंगे। है बोलो तो ये कलर करना हो जाए तो उसके बाद दिखाता हूँ मैं, ठीक है। अभी पंखों को कलर करेंगे, तो पायलट का छोटा गन दे दिया, ऐसे दे दिया, हो गया। थोड़ा पैर में दे देता हूँ इसमें भी, हो गया। इधर भी कलर हो गया। इधर पे और क्या है, इस जगह पे थोड़ा सा लाइट करना है और आंखों को करना है, इसको कर देना है। तो ये वाला खत्म, मतलब ये मोर का खत्म। वहाँ पे दो मोर है, वो दो मोर है तो इस दो को करना पड़ेगा। अब यहाँ पे निकालते हैं इस जगह से, इन सभी में दे दिया था, फिर पैर में दे देता, पैर में नहीं देता। दे दिया। तो यहाँ पे बहुत सारा काम चल रहा है, मार्बल का भी काम चल रहा है, तो बहुत ही मुश्किल हो रहा है। धूला आ रही है, मतलब डस्ट, मार्बल का डस्ट हो ना वो वाला आ रहा है। तो कैसा लग रहा है बोलना। ये देखो तो वीडियो को कट करता हूँ, उसके बाद उधर पे कलर करेंगे, अगर हो सके तो दिखाएंगे।
तो भाई काम से घर आ गया तो सब भूल गया था मैं वीडियो करना, लास्ट वीडियो करना, काम छोड़ने के बाद जो वीडियो करते हैं ना वो भूल गया था। तो मुझको एक अंकल बुलाया था काम के लिए, तो उसके घर पे भी नहीं जा पाया, भूल गया था, थोड़ा सा दूसरा काम पड़ गया ना इसलिए भूल गया था। तो अभी के लिए इतना ही ब्लॉग या वीडियो जो भी बोलोगे आप लोग, तो अगर अच्छा लगे लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो, बहुत जल्दी सब्सक्राइब हो रहा है देख रहा हूँ मैं, और वीडियो को शेयर करना दोस्तों के साथ, देखना वीडियो देखना अच्छे से देखना, अगर हिंदी में अगर वीडियो पसंद आए तो बोलना, तो मैं आपसे बात हिंदी में बात करूँगा। और अभी ऐसा है एक दिन आएगा कि अलग सेटअप होगा, ये अपना रूम है यहाँ पे, थोड़ा ड्राइंग वाइंग कर लेता हूँ। तो अभी के लिए वीडियो इतना ही, अगला वीडियो देखता हूँ कब आएगा, तो अभी रखते हैं, बाय बाय।